अमेज़न जंगल, जिसे संसार का सबसे बड़ा जंगल माना जाता है, जो कि 2.1 मिलियन वर्ग मील में फैला हुआ है। अमेज़न के जंगल 9 देशों से होकर गुजरते हैं। बता दें कि दुनिया की 20% से अधिक ऑक्सीजन अमेज़न जंगल के द्वारा मिलती है। इस जंगल में पौधों, कीड़ों और जानवरों की लगभग 10 मिलियन प्रजातियां रहती हैं। यहाँ की नदी अमेज़न नदी दुनिया की सबसे लंबी नदी मानी जाती है। यहाँ के पेड़ पौधे इतने घने